नमस्कार दोस्तों, YouTube चैनल पे आपका स्वागत है। आज की वीडियो का टॉपिक है रेफ्रिजरेशन टॉपिक पे कुछ बेसिक क्वेश्चंस लेके आया हूँ जो अक्सर यूटिलिटी ऑपरेटर को इंटरव्यू में पूछ लिए जाते हैं। सो आप इन क्वेश्चंस को जरूर प्रिपेयर करें और अपने आंसर को राइट आंसर से कंपेयर करें और प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपने कितने क्वेश्चंस का सही आंसर दिया। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 टन रेफ्रिजरेशन कैपेसिटी इज इक्वल टू डैश। 1 टन रेफ्रिजरेशन कितने BTU पर आर के इक्वल होता है? ऑप्शन ए 18,000 BTU पर आर, ऑप्शन बी 15,000 BTU पर आर, ऑप्शन सी 12,000 BTU पर आर। एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन सी 12,000 BTU पर आर। इसका मतलब है 1 टन की मशीन 1 घंटे में 12,000 BTU गर्मी को अब्जॉर्ब करती है। क्वेश्चन नंबर 2 मैकेनिकल रेफ्रिजरेशन सिस्टम इज ऑल्सो नोन एज डैश। मैकेनिकल रेफ्रिजरेशन सिस्टम को एक और किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन ए वेपर अब्जॉर्प्शन सिस्टम, ऑप्शन बी वेपर कंप्रेशन सिस्टम। एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन बी वेपर कंप्रेशन सिस्टम। क्वेश्चन नंबर 3 विच एनर्जी इज यूज्ड इन वेपर अब्जॉर्प्शन मशीन। वेपर अब्जॉर्प्शन मशीन में किस एनर्जी का यूज किया जाता है? ऑप्शन ए हीट एनर्जी, ऑप्शन बी मैकेनिकल एनर्जी। एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन ए हीट एनर्जी। वह मशीन में स्टीम की हीट एनर्जी का यूज किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 4 100 डिग्री सेल्सियस इज इक्वल टू डैश। 100 डिग्री सेल्सियस कितने फ़ारेनहीट के इक्वल होता है? ऑप्शन ए 212 डिग्री फ़ारेनहीट, ऑप्शन बी 112 डिग्री फ़ारेनहीट, ऑप्शन सी 240 डिग्री फ़ारेनहीट। एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन ए 212 डिग्री फ़ारेनहीट। क्वेश्चन नंबर 5 व्हाट इज द फंक्शन ऑफ VFD इन इन्वर्टर एयर कंडीशनर। इन्वर्टर एयर कंडीशनर में VFD का क्या फंक्शन होता है? ऑप्शन ए मोटर रन कांस्टेंट स्पीड, ऑप्शन बी मोटर रन वेरिएबल स्पीड। एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन बी मोटर रन वेरिएबल स्पीड। VFD एयर कंडीशनर की मोटर की स्पीड को रूम के टेम्परेचर के अकॉर्डिंग कम और ज़्यादा करती है। क्वेश्चन नंबर 6 विच इज नॉट अ पार्ट ऑफ वेपर अब्जॉर्प्शन सिस्टम। इनमें से कौन सा पार्ट वेपर अब्जॉर्प्शन सिस्टम में यूज नहीं होता? ऑप्शन ए जनरेटर, ऑप्शन बी अब्जॉर्बर, ऑप्शन सी कंप्रेसर। एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन सी कंप्रेसर। क्वेश्चन नंबर 7 इंड्यूस्ड ड्राफ्ट कूलिंग टावर इज टाइप ऑफ डैश। इंड्यूस्ड ड्राफ्ट कूलिंग टावर इनमें से किस टाइप में आते हैं? ऑप्शन ए नेचुरल ड्राफ्ट कूलिंग टावर, ऑप्शन बी मैकेनिकल ड्राफ्ट कूलिंग टावर। एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन बी मैकेनिकल ड्राफ्ट कूलिंग टावर। इंड्यूस्ड ड्राफ्ट कूलिंग टावर में फैन का यूज किया जाता है एयर को फोर्स से कूलिंग टावर में लाने के लिए, इसीलिए ये मैकेनिकल ड्राफ्ट कूलिंग टावर टाइप में आते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 विच पार्ट इज रिजेक्ट द हीट ऑफ रेफ्रिजरेंट इन रेफ्रिजरेशन सिस्टम। रेफ्रिजरेशन सिस्टम में किस पार्ट द्वारा रेफ्रिजरेंट की हीट को रिजेक्ट या फिर रिमूव किया जाता है? ऑप्शन ए कंडेंसर, ऑप्शन बी एक्सपेंशन डिवाइस, ऑप्शन सी कंप्रेसर। एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन ए कंडेंसर। वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक और अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करें और अगर आप चैनल पे नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।